तो गाइस आज हम लोग राजस्थान की क्लास 10th की टॉपर दीपिका के साथ बाइक राइडिंग पे जा रहे हैं। और भाई टॉपर से पढ़ाई नहीं करता भाई, मस्ती भी करता है। ठीक है, निकाल लो। हाँ। इसको ऊपर करूं? भाई साहब क्या सिखाई है यार। तो एक गांव का राउंड हो जाए। नहीं, यहीं आसपास कर लेते हैं। आप कैसे रहोगे लेकिन? चलो एनीवे चलते हैं, मजा आएगा। मैं गिराएगी तो नहीं? नहीं बिल्कुल नहीं। पक्का? पक्का। प्रॉमिस? प्रॉमिस। अभी मेरे को और भी दीपिकास बनानी है यार। नहीं बिल्कुल नहीं गिरा।